بسم الله الرحمن الرحيم اياك نعبد واياك نستعين. میرے پاکستانیوں, ہمارا مقصد یہ بریفنگز کا جو عوام کے سامنے ہم کرتے ہیں, اس کا مقصد صرف یہ ہے کہ قوم کو مسلسل آگاہ کرے کہ یہ جو کرونا کا ہم مقابلہ کر رہے ہیں اس پہ گورنمنٹ کا موقف کیا ہے, ابھی کیا کر رہے ہیں اور آگے کیا کرنے جا رہے ہیں. جس طرح ساری دنیا میں یہ ایک نیوز کے اوپر صرف ایک ہی چیز ہے کرونا, اور یورپ کے اندر جس طرح کے حالات ہیں وہ آپ سب کے سامنے ہیں, امریکہ میں جیسے حالات ہیں, تو جو ایک نئی چیز چل رہی ہے جو پہلے نہیں تھی وہ یہ کہ اب وہ ملک جدھر دن میں 500 لوگ مر رہے ہیں, اور امریکہ جدھر تقریباً 2000 سے زیادہ دن میں لوگ مر رہے ہیں, وہاں اب جو ڈبیٹ چل رہی ہے وہ یہ کہ کیا ایک طرف ہم نے کرونا سے بچانے کے لیے لاک ڈاؤن کیا ہوا ہے, اور دوسرا لاک ڈاؤن کی وجہ سے جو ایک معاشرے پہ جو اثرات آ رہے ہیں معاشی طور پہ, جو لوگوں کے حالات اب مشکل حالات میں گھروں میں بند ہیں, تو یہ ایک پوری ڈبیٹ چل رہی ہے کہ اب کیا کیا جائے, کتنا لاک ڈاؤن کم کیا جائے, کتنا لاک ڈاؤن کھولا جائے, اور پھر کرونا سے بھی اپنے لوگوں کو بچایا جائے. تو یہ ساری جگہ پہ چل رہا ہے, اور ان ملکوں نے جدھر ابھی بھی کئی 500-600 لوگ دن میں مر رہے ہیں, انہوں نے بھی اب لاک ڈاؤن کے اندر فیصلہ کیا ہے کہ کمی لے کے آئیں, کئی چیزیں کھول دی ہیں, دکانیں کھول دی ہیں, آسانیاں پیدا کی ہیں تاکہ لوگ باہر نکل سکیں. اب پاکستان, ہمارے اب تک جو میں نے آج پتہ چلا ہے, تو اب تک ہمارے 192 لوگ اس وائرس کی وجہ سے بدقسمتی سے فوت ہو چکے ہیں. اب اس کا پھر سے مقابلہ کر لیں ان ملکوں سے, امریکہ میں جدھر 40,000 لوگ اس وقت مر چکے ہیں کرونا کی وجہ سے, اور اٹلی, اسپین جدھر 20,000 سے اوپر لوگ مر چکے ہیں. تو یہ کیا وجہ ہے کہ اب یہ ملک سوچ رہے ہیں کھولنے کا, لاک ڈاؤن کم کرنے کا؟ وجہ یہ ہے کہ کوئی بھی معاشرے میں یہ لاک ڈاؤن چل نہیں سکتا انڈیفینٹلی, مطلب کہ کسی کو نہیں پتا کہ کتنی دیر کے بعد یہ قابو پا جائیں گے اس کے اوپر, کسی کو بھی نہیں پتا. آج جو بھی دنیا سوچ رہی ہے, آج جو بھی وہ سوچ رہی ہے, ان کو یہ نہیں پتا کہ ایک مہینے کے بعد کیا ہوگا, دو مہینے کے بعد کیا ہوگا, اور پھر یہ بھی نہیں پتا کہ اگر آج نیچے بھی آ گیا, کیسز نیچے بھی آ گئے, تو یہ بھی نہیں پتا کہ ایک مہینے کے بعد پھر اوپر جا سکتے ہیں. تو اس لیے ساری اب قومیں سوچ رہی ہیں کہ ہمیں ایک طرف تو لوگوں کو لاک ڈاؤن کر کے بچانا ہے اس وائرس سے, لیکن دوسری طرف اب وہ سوچ رہے ہیں کہ ہم کیسے حالات بھی اس طرف لے کے جائیں کہ ہماری ملک چلنا شروع ہو. تو میں اب پاکستان کا آپ کو بتاتا ہوں کہ ہم نے فیصلہ کیا کہ سیمنٹ انڈسٹری سے شروع کریں, اور سیمنٹ پہلے وہ ہم نے کھولی سیمنٹ انڈسٹری, پھر ہم نے کنسٹرکشن اب کھول دی ہے, اور ہم اب سوچ رہے ہیں کہ آہستہ آہستہ, اور یہاں حماد اظہر بیٹھے ہوئے جو انڈسٹریز کے منسٹر ہیں, اور یہ میں آپ کو بتاؤں کہ ہمارے جو صبح میٹنگ ہوتی ہے اسد عمر کرتے ہیں, یہ جو ہمارا نیشنل سینٹر بن چکا ہے کمانڈ اینڈ آپریشن کا, اس کے اندر سارے صوبوں سے ڈسکس کر کے تو اب ہم اس کو آگے بڑھا رہے ہیں کہ ہم کیسے اپنے ملک کو آگے چلا سکتے ہیں. میں پھر سے آپ سب کو بتا دوں کہ باقی مغرب میں, یورپ میں, امریکہ میں, ان کو مسئلہ اپنی اکانومی کو ٹھیک کرنے کا, ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہماری اکانومی جس طرح مشکل میں اب پھنس گئی ہے اور حالات برے ہیں, ہمیں اپنے لوگوں کو غربت سے بچانا ہے, اور غربت اور بھوک سے, تو ہمارا چیلنج ان سے زیادہ بڑا ہے, اور اس لیے ہم اپنے ملک کی کو سامنے رکھتے ہوئے یہ مسلسل آپس میں ڈبیٹ کر رہے ہیں کہ ہم کیسے اپنے لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کر سکتے ہیں.
तो इसके बाद हमारे असद उमर भी आपसे बात करेंगे, जो कि नेशनल कमांड में सारे सूबों से कोऑर्डिनेशन करके चल रहे हैं। हमाद आपको इंडस्ट्री का बताएंगे, जो हमारे पाकिस्तानी बाहर फंसे हुए हैं और ये हम सबको बड़ा तकलीफ़ है कि हम उनको जल्दी मुल्क में नहीं ला सकते, उसके लिए मोईद आपको बात करेंगे। डॉक्टर फैसल आपसे, जो कि इस वक्त कोरोना के किस तरह पाकिस्तान में जा रही है, उसका जो फैलाव है वो कैसे जा रहा है, और डॉक्टर फैसल के ये भी कि आगे अगले महीने तक के क्या समझते हैं कि पाकिस्तान में हालात होंगे, और डॉक्टर सानिया नश्तर से हम जो चाहते हैं कि हमने जो कोशिश कर रहे हैं कि अपने एहसास प्रोग्राम के ज़रिए लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे जो मुतासर हुए हुए हैं इस लॉकडाउन की वजह से, तो उसमें जो हम डोनर्स हैं, हमारे बड़े लोग खैरात करना चाहते हैं लेकिन उनको ये नहीं समझ के हम किधर मदद कर सकते हैं, तो हम एक पूरा जो पोर्टल अपना एहसास राशन पोर्टल जो हम अब लॉन्च किया है, एहसास राशन पोर्टल, उसका मकसद ये है कि जो लोग देना चाहते हैं गरीबों के लिए, जो खैरात देना चाहते हैं, जो कंपनीज, जो मल्टीनेशनल्स, जो भी मदद करना चाहती हैं, एक तरफ वो देना चाहती हैं और दूसरी तरफ हम जो मुस्तहक लोग हैं उनका पूरा डेटा इकट्ठा कर रहे हैं, और इसके अंदर जो बड़ा इसको मुतनाज़ा किया जा रहा है, जो टाइगर फोर्स है हमारी, इस टाइगर फोर्स, ये एक रज़ाकार फोर्स है, इनको किसी को पैसे नहीं मिलेंगे। एक तो मुझे अपनी ऑपोजिशन पे कई दफ़ा हैरत होती है, वो हर जगह समझते हैं कि कोई पैसा इन्वॉल्व है, ये रज़ाकार फोर्स है, ये पैसे नहीं, ये मुल्क में जज्बा रख के आए हैं ये लोग, ये हमारी मदद करेंगे, ये जिन पर हम नहीं पहुंच सकते ये वहाँ जाके लोकेट करेंगे कौन से लोग हैं जो मुस्तक हैं, और उनको भी पोर्टल पर डालेंगे, इनको काम होगा, पैसे इनको नहीं देंगे, ये उनको पोर्टल पर डालेंगे, ये जो हमारा बन रहा है, जो कोऑर्डिनेट करेगा, जो कनेक्ट करेगा, जो भी पैसे दे, जो भी राशन देना चाहता है, और जो मुस्तहक लोग हैं ये सिर्फ उनको इकट्ठा करेंगे। कुछ इसमें यानी सिर्फ ये समझने की बात है कि इसके अंदर ये जो हमारी रज़ाकार फोर्स है ये सिर्फ मुल्क में मदद करेगी, ताकि असरात जो लॉकडाउन के हैं ये बड़े लोगों के ऊपर, ख़ास तौर पे जो हमारा कमज़ोर तबका है उसके बड़े मुश्किल हालात हैं, तो उनकी मदद के लिए। मैं दूसरी चीज़ जो बात करना चाहता है आज, वो इसके ऊपर भी कई जगह के ऊपर बात की जा रही है कि बाकी मुसलमान दुनिया में मस्जिदें बंद कर दी हैं, तो पाकिस्तान में क्यों नहीं हमने मस्जिदें बंद की? सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि देखें, हम एक आज़ाद कौम है। मुझे बड़ा बुरा लगा जब मैंने देखा कि हमारी पुलिस डंडों से मार रही है जो लोग लॉकडाउन को तोड़ रहे थे, कई शहरों के अंदर डंडे मार रही है लोगों को, और फिर मैंने तसव्वुर किया कि हमारा रमज़ान एक इबादत का वक्त है, हमारी कौम मस्जिदों में जाना चाहती है, इबादत का ऐसा टाइम है कि लोग अल्लाह के करीब, और लोगों का ज़हन बना हुआ है इस तरफ। अब क्या हम इन लोगों को ज़बरदस्ती कहें कि आप मस्जिदों में ना जाएं, और क्या अगर ये मस्जिद में जाएंगे तो फिर पुलिस नमाजियों को पकड़ के जेलों में डालेगी? ये एक आज़ाद माशरे में ऐसी हरकतें नहीं होती। आज़ाद माशरे में हम लोगों को साथ मिलाते हैं, और आज़ाद माशरे में लोग अपनी आज़ादी, अपनी आज़ाद सोच से फिर फैसला करते हैं कि मुल्क के लिए क्या चीज़ बेहतर है और क्या नहीं है। मैं आज इस सारी कौम को कहना चाहता हूँ कि ये जो कोरोना की जंग है ये सारा मुल्क लड़ रहा है, ये कोई फ़र्क नहीं करेगी अमीर गरीब में, ताकतवर कमज़ोर में, ये किसी को भी हो सकती है। इसलिए ज़रूरी ये है कि सारी कौम खुद इस जंग में शिरकत करे, तब जीती जाएगी। अगर लोग नमाजी जाना चाहते हैं और हम उनको रोकते हैं और हम फिर पुलिस खड़ी करते हैं और फिर हम जेलों में लोग डालते हैं, ये आज़ाद कौम ऐसी हरकतें नहीं करती। सो हम क्या करने लगे हैं और हमने किया है,
हमने उलमा से मुलाकातें की, हमने पहले उनसे बड़ी देर तक मुशावरत की। प्रेसिडेंट डॉक्टर आरिफ अलवी ने उनके साथ बैठ के फिर एक पूरा एक तय किया कि क्या शराइत होंगी, जिस तरह जिन शराइत के ऊपर हम मस्जिदें खोलेंगे। 20 नुकात के ऊपर सारे उलमा ने साइन किया और उसमें यह है कि हम वो सारी जो हम फैक्ट्रियां खोलेंगे या जो हम ये कंस्ट्रक्शन में खोलेंगे, हर को हमने कहा हुआ है जो भी फैक्ट्री का मालिक होगा या जो कंस्ट्रक्शन साइट का जो भी इंचार्ज होगा, हमने सबको के लिए SOPs यानी हमने उनको ये बताया हुआ कि क्या क्या कंडीशंस आपको फॉलो करनी पड़ेगी। हमने अपने उलमा के साथ बैठ के फैसला किया है कि जब अगर लोग मस्जिद में जाना चाहते हैं तो ये उनको स्टेप्स लेने पड़ेंगे जो 20 रुकात हैं। मैं तो अपने सारे जो पाकिस्तानियों को कहना चाहता हूँ कि इस रमज़ान में कोशिश करें घर में बैठ के इबादत करें। ये बाकी दुनिया में ऐसे और भी मुसलमान मुल्कों ने ये कहा हुआ अपने लोगों से कि घर में बैठ के इबादत करें, लेकिन अगर आपने मस्जिद में जाना है तो ये अपने जहन में डाल लें कि आपने इन शराइत के ऊपर पूरा अमल करना है। और अगर खुदा ना खास्ता इसके ऊपर अमल नहीं होगा और अगर ये फैलती है रमज़ान के अंदर किसी मस्जिद के अंदर ये वायरस फैलती है, तो हमारे पास कोई और रास्ता नहीं होगा कि फिर हमें अपने ये फैसले से पीछे हमें और ये साइन किया हुआ ये जो 20 रुकात के अंदर कि अगर ये फैलती है तो फिर हमें एक्शन लेना पड़ेगा, हमें बंद करनी पड़ेगी। और कोई नहीं चाहता कि मस्जिदें वीरान हों, तो इसलिए मेरी उम्मीद ये है कि जितने भी हमारे जो भी मस्जिदों में जाएंगे पूरी तरह इन कंडीशंस के ऊपर पूरी तरह अमल करेंगे। अभी जो असद उमर ने भी बात की कि कोई भी 22 करोड़ लोगों को अगर आप बंद कितनी देर कर सकते हैं, और अगर आप टेस्टिंग भी कहते हैं जो दुनिया में टेस्टिंग करें तो किस किस की टेस्टिंग करें, लेकिन ये जो आप सिस्टम बड़ा परफेक्ट किया और देखें ये हम खुद दुनिया के भी एक्सपीरियंस सीख रहे हैं, अपने मुल्क के भी ट्रेंड्स देख रहे हैं, तो ये है सिस्टम के जैसे ये जो ट्रैक करना है और फिर उनको आइसोलेट करना है, हमारी कामयाबी इसमें होगी। और ये जब मैं फिर से दोहराता हूँ कि टाइगर फोर्स के ऊपर पता नहीं ये क्या ऑपोजिशन, मुझे नहीं समझ आई कि इसके ऊपर क्या एतराज़ है, क्योंकि रज़ाकार तो इंग्लैंड के अंदर भी उन्होंने 2.5 लाख रज़ाकार उन्होंने इकट्ठे कर लिए हैं, जबकि उनके आप सब जानते हैं कि उनके सिस्टम्स कैसे हैं, उनकी इदारे कैसे मजबूत हैं हमारे मुकाबले में, और इंशाल्लाह एक दिन हम उनसे भी बेहतर हो जाएंगे। लेकिन रज़ाकार का तो इसलिए ज़रूरत है कि जब आप ट्रैक करेंगे लोगों को, ये जो ट्रैक करना है वो आपकी एडमिनिस्ट्रेशन क्या क्या करेगी, उन्होंने मुल्क भी चलाना है, एडमिनिस्ट्रेशन भी करना है, तो इसलिए रज़ाकार की भी ज़रूरत है। लेकिन हम सारी कौम की जितने भी इदारे हैं, फ़ौज है, हमारी एडमिनिस्ट्रेशन है, पॉलिटिकल लोग हैं, हम सबको इन्वॉल्व करेंगे, लेकिन रज़ाकार का मकसद एक ये होगा। और दूसरा सानिया जो आप ब्रीफली एक्सप्लेन कर दें कि ये भी जब हम ये पोर्टल जो लॉन्च कर रहे हैं इसका मकसद ये होगा कि एक तरफ वो लोग जो मुस्तक हैं जिनको हम मिस कर चुके हैं, और इस वक्त क्योंकि हमने लॉकडाउन किया, लॉकडाउन की वजह से अब बहुत हर तबके के अंदर हर इलाके में लोग मुतासर हैं इस वक्त, तो गवर्नमेंट तो सब तक नहीं पहुंच सकती, हमारे पास तो डेटा भी इतना नहीं है, तो इधर हमें ये रज़ाकार भी चाहिए होंगे जो कि आगे बताएं, आपके पोर्टल में जाएं कि जी ये मोहल्ला, ये इलाका, यहाँ लोग मुस्तक हैं, ताकि जो भी जो डोनर्स हों, जो खैरात करना चाहते हो, उनको फिर हम इकट्ठा कर दें दोनों को। फिर से रिपीट कर दूं कि जब जलजला आया था और उसके बाद जब फ्लड आया था, तो मैं ये देखता था कि एक ही जगह सब लोग पहुंच जाते थे। जब जलजला आया तो मैं अगले दिन बालाकोट गया, क्योंकि सपने का बालाकोट में बहुत बड़ा तबाही मची है, तो मुझे याद है कि बालाकोट का 3 मील का एक ट्रैफिक जैम हुआ हुआ था, क्योंकि सभी वहाँ पहुँच गए बालाकोट। और फिर हमें बाद में पता चला कि कई इलाके थे जिधर बेचारे लोग, इतना बुरा हाल था कि वो ट्रक लूटने शुरू कर दिए थे उन्होंने, इतने भूखे थे। तो तब मैंने सोचा, और फिर फ्लड में भी यही हुआ
वहाँ कई जगह लोग राशन बेचना शुरू हो गए, इतना ज़्यादा पहुँच गया, और दूसरी तरफ लोग भूखे थे। तो तब मैंने ये सोचा था कि एक ऐसा हमारे पास एक गवर्नमेंट का काम है कि वो ये जितने भी, और इस मुल्क में बहुत लोग खैरात देते हैं, तो उन सारों को जो मुस्तहिक लोग हैं, और हमारे पास जिस तरह उन्होंने कहा कि हमारे पास नादरा का डेटा बेस है, हम वेरीफाई कर सकते हैं कि वाकई वो मुस्तहिक है या नहीं, और दूसरी तरफ जो लोग देना चाहते हैं तो हम इनको इकट्ठा कर देंगे। गवर्नमेंट का काम नहीं होगा पैसे इकट्ठे करना, गवर्नमेंट इनको इकट्ठा कर देगी ताकि जो देना चाहे उनको पता किधर, ताकि लोगों के लिए आसानी हो। अब मैं चाहूँगा कि हमाद अज़हर आपको बताएं कि ये जो हमारा अब हम जो कोशिश कर रहे हैं, एक तो हमारा एहसास जो कैश प्रोग्राम है, लेकिन हम और तरह लोगों तक पहुंचना चाहते हैं, हमारे वो मज़दूर जो कि और जो दिहाड़ीदार जो उनके पास कोई रिकॉर्ड नहीं है, उन तक हम कैसे पहुंच सकते हैं, और वो जो छोटी बिजनेस स्मॉल और मीडियम जिन्हें कहते हैं जो बड़ी बुरी तरह मुतासर हुए हों, तो उनके लिए हमाद अज़हर आपको बताएँगे कि वो क्या उनके लिए प्लान बना रहे हैं। देखिए मैं जो हमारे बाहर पाकिस्तानी हैं, मैं हमेशा समझता हूँ कि ये हमारे मुल्क का सबसे बड़ा एहसास है, लेकिन मुझे ये कहना पड़ता है कि मुझे बड़े अफसोस से कहना पड़ता है कि आप वो जो वापस आना चाहते हैं, जो फंस गए हैं, वो बड़ी मुश्किलों में हैं। अब मुझे अपने लेबर का एहसास है क्योंकि उन मुल्कों के अंदर जिधर ये मिडल ईस्ट में हमारा लेबर गया हुआ है, उधर इस लॉकडाउन की वजह से वो बेरोज़गार हो गए हैं और वो आना चाहते हैं वापस। मुश्किल ये है कि इस वक्त हमें खौफ ये है और हमारे सूबों को ये खौफ है कि अगर ये एकदम वापस आएंगे तो यहाँ ना हम इतने ज़्यादा हमारे पास फैसिलिटीज़ क्वारंटीन की नहीं होगी और बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं, तो डर ये है कि यहाँ ना फैल जाए और ना फैल जाए, तो इसलिए हम पूरी एहतियात कर रहे हैं। लेकिन इस मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि हमें पूरा एहसास है, सारा वक्त हम यही सोच रहे होते हैं कि हम कैसे ज़्यादा अपने पाकिस्तानियों को वापस लेके आएँ। आखिर में मैं सिर्फ फिर से अपनी कौम को एक चीज़ का एहसास दिलवाना चाहता हूँ कि जब भी मुश्किलात आती हैं किसी कौम के ऊपर, तो उस कौम का एक इम्तिहान हो जाता है, और ये जो इस वक्त ये जो कोरोना वायरस है, ये दुनिया में जिस तरह फैली है, हर मुल्क का इम्तिहान है, और आप देख रहे हैं क्योंकि अब तो टीवी के ऊपर सारी दुनिया में कोरोना के ऊपर ही सारे प्रोग्राम होते हैं, आप देख रहे हैं कि दुनिया के मुल्क कैसे इसका मुकाबला कर रहे हैं। और मैं जब भी अल्लाह करे जब भी ये वायरस कंट्रोल होती है या दुनिया इसको फतह कर लेती है, तो देखा ये जाएगा कि हर मुल्क ने अपने वसाइल के अंदर रहते हुए कैसे इसका मुकाबला किया। इंसानी माशरे में और जानवरों के माशरे में क्या फ़र्क है? इंसानी माशरा होता ही वो है जिसमें इंसानियत है, यानी कि वो फिक्र करता है कमज़ोर तबके की, वो ताकतवर, जिस तरह मदीना की रियासत में मैं लोगों को बार बार ये याद करवाता हूँ कि मदीना की रियासत की सबसे बड़ी खूबसूरती क्या थी, वो दुनिया की पहली रियासत बनी थी जो फलाई रियासत थी, जिधर कमज़ोर की जिम्मेदारी रियासत ने ली थी, और जिधर जब महाजर बिल्कुल किसी चीज़ के बगैर पहुँचे थे मदीना, तो अंसार ने उनकी जिम्मेदारी ली थी, यानी कि मुश्किल वक्त में इंसानियत दिखाई थी। हमारा भी ये टेस्ट है, दुनिया का भी टेस्ट है, हमारे से वो मुल्क जिनके पास कितने वसाइल हैं, आप वो देख लें कि वहाँ क्या हालात हैं आज, और हमारे पास वसाइल की कमी के बावजूद आप ये देख रहे हैं कि ये कैसे हम इसका मुकाबला कर रहे हैं। लेकिन कौम को मैं ये बताना चाहता हूँ कि आखिर में हमारा टेस्ट ये होगा, अल्लाह ये देख रहा है कि हम अपने कमज़ोर तबके का कैसे ध्यान रखते हैं, क्या हम एक वो कौम हैं जो इस्लाम के नाम पर बनी थी और जो मदीना की रियासत यानी कि एक इस्लामी फलाई रियासत जिसमें इंसानियत है, जिसमें एहसास है, तो ये हमारा इम्तिहान है। और मैं अभी भी कहता हूँ कि हम जीतेंगे ये जंग तब जब ये वायरस ख़त्म हो या इस पर काबू पाए, कि इस मुल्क में गुरबत ना बढ़ जाए,
और मैं फिर से ये कहता हूँ कि वो कभी भी मुल्क तरक्की नहीं करता जिधर एक थोड़े से एक अमीर लोगों का जजीरा होता है और गरीबों का समुंदर होता है। तो हमारा इम्तिहान ये है कि हम एक पूरी कौम मिल के कैसे उन लोग जो बड़े लोग मुश्किल में, आज लॉकडाउन की वजह से बहुत लोग मुश्किल में हैं। मुझे पहले दिन से खौफ ये था कि हमारे यहाँ वायरस से इतना ख़तरा नहीं जितना लॉकडाउन की वजह से लोगों को भूख और गुर्बत का ख़तरा है। मुझे तब भी था और मुझे आज भी है, और मुझे बल्कि आने वाले दिनों में मेरी पूरी गवर्नमेंट की कोशिश होगी कि हम पूरी तरह अपने निचले तबके की हिफाजत करें। हमने ये जो स्मगलिंग का एक ऑर्डिनेंस लेके आए हैं स्मगलिंग के ख़िलाफ़, हमने ये जो ज़खीरा अंदोज़ी के ख़िलाफ़ ऑर्डिनेंस लेके आए, इसका मकसद ही ये है कि अगर ये थोड़े से लोगों ने पैसा बनाने की कोशिश की लोगों के ऊपर, इस मुश्किल हालात के को सामने रखते हुए पैसा बनाया, ज़खीरा अंदोज़ी की, स्मगलिंग की, रियासत इनको इनके ऊपर वो सख्ती करेगी जो कभी पाकिस्तान में पहले नहीं हुआ। और आप आने वाले दिनों में देखेंगे कि मैं इनको कौमी मुजरिम समझता हूँ कि जो लोगों की तकलीफ़ों से फ़ायदा उठाएंगे। हमारी पूरी कौम की अब कोशिश होनी चाहिए कि हम ये जब तक ये जाता है, एक महीना, दो महीने, तीन महीने, हम नहीं कह सकते, कोई नहीं इस वक्त कह सकता, लेकिन हमारी पूरी कोशिश होनी चाहिए कि ये जो मुश्किल वक्त में हमारे कमज़ोर तबका है, सारी कौम मिलके इनकी मदद करें। पाकिस्तान जिंदाबाद।